जैसा कि अभी बारिश का मौसम चल रहा है और बहुत सारे एग्ज़ाम्स की डेट आ रखी है सितंबर में, अक्टूबर में। बहुत सारी नई वैकेंसीज़ भी अनाउंस हो चुकी हैं, जो शायद आप में से कई लोगों का बहुत बड़ा सपना होगा कि ये एग्ज़ाम मुझे क्रैक करना है। अब ऐसे में बारिश हमारा मन भटकाती है और हमें लगता है कि हम नहीं पढ़ सकते, लेकिन हमें पढ़ना भी ज़रूरी है क्योंकि भाई नौकरी चाहिए। ठीक है, अब ऐसे में क्या करें, तो ज़रा सा अपने लक्ष्य की ओर केंद्रित रहिए, क्योंकि यही वो मौका है जब बहुत सारे लोग नहीं पढ़ पाएंगे और अगर आप पढ़ेंगे तो आप ही हैं जो अंतर क्रिएट कर सकते हैं, जो डिफरेंस क्रिएट कर सकते हैं और अपने लक्ष्य की ओर, सफलता की ओर एक कदम आगे बढ़ सकते हैं उन लोगों से जो नहीं पढ़ पाएंगे। तो ज़रूर अपने लक्ष्य पर फोकस रहिए और सफलता को अपने कदम चूमने दीजिए।